हिमाचल प्रदेश में मानसून कमजोर पड़ गया है। 24 अगस्त तक प्रदेश में मौसम साफ रहने के आसार हैं। एक दो स्थानों पर बारिश के आसार भी जताए गए हैं। पिछले कल और आज राजधानी शिमला सहित प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में मौसम साफ रहने के साथ धूप खिली। बारिश का दौर थमने से लोगों को कुछ राहत मिली है। 25 अगस्त से पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है। 27 अगस्त तक प्रदेश के कई क्षेत्रों में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी हुआ है। मौसम विभाग की माने तो आगामी 3 दिनों के दौरान भी प्रदेश में मौसम साफ बना रहने की संभावना है, लेकिन 25 अगस्त के बाद फिर से बारिश का दौर शुरू होगा, जिसको लेकर शिमला, सोलन और सिरमौर के कुछ स्थानों के लिए भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। प्रदेश में तापमान सामान्य बने हुए हैं। 27 जून को हिमाचल में मानसून ने प्रवेश किया था। तब से 21 अगस्त तक 21% बारिश कम हुई है, जबकि अगस्त माह में अभी तक 1% ज्यादा बारिश हुई है। देखिए, रात से बारिश में पूरे के पूरे प्रदेश में बारिश में थोड़ी बढ़ोतरी होगी, जिसके चलते हमें हल्के से मध्यम स्तर की बारिश अनेक जिलों में और मुख्य रूप से शिमला जिला, सिरमौर और सोलन जैसे जिलों में हमें एक आध स्थानों पे भारी बारिश का दौर देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से हमने येलो अलर्ट भी इन तीनों जिलों के लिए जारी किया हुआ है। अगर हम सबसे पहले तापमान की बात करें तो पूरे के पूरे प्रदेश के अधिकांश स्थानों पे अधिकतम तापमान और न्यूनतम तापमान दोनों ही अपनी नॉर्मल रेंज में बने हुए हैं और आगे आने वाले भी 5 से 7 दिनों में ये टेम्परेचर्स इसी रेंज में बने रहने की पूरी संभावना है। और अगर हम पूरे प्रदेश में मानसून की बात करें तो 1 जून से लेकर के 21 अगस्त तक जो है पूरे प्रदेश में 23% बारिश कम देखने को मिली है। वहीं पे अगर हम अगस्त के महीने की बात करें, यानी कि 1 अगस्त से लेकर के 21 तारीख तक के बीच में हमारा जो नॉर्मल बारिश होती है प्रदेश में वो कहीं ना कहीं 201 मिलीमीटर होती है, जबकि हमें 203 मिलीमीटर बारिश देखने को मिली है, जो कि लगभग 1% ज़्यादा ही बारिश देखने को मिली है। अगर हम मुख्य रूप से 25 तारीख को पूरे प्रदेश में बारिश में बढ़ोतरी होगी और पूरे प्रदेश के साथ साथ ज़्यादा जो भारी बारिश का दौर है वो हमारा दक्षिण पूर्व हिमाचल प्रदेश जैसे कि शिमला जिला हो गया, सोलन और सिरमौर, इन जिलों में ही देखने को मिलेगी। हायर रीचेज की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी निश्चित रूप से बारिश में तो बढ़ोतरी होगी। मध्यम स्तर की बारिश हमें जो उत्तरी हिस्से के ज़िले हैं, लाहौल स्पीति वगैरह या उसके आसपास के ज़िलों में मध्यम स्तर तक की बारिश में लगातार देखने को 25 तारीख के बाद से मिलेगी।